हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे दोनों स्पीकर के बारे में, जो कि दोनों आहुजा का स्पीकर है और एक पुराना है और एक नया है। जो ये स्पीकर है ये बहुत ही पुराना हो गया है, 10 साल के ऊपर है, और दूसरा वाला नया है। तो इस दोनों में कंपैरिजन करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। और इसका जो बास्केट है ना, उसमें भी जंग लग गया है, अब देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दूसरा स्पीकर भी देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो स्पीकर है मतलब कि करीब 1 साल होने को जा रहा है। तो इस दोनों स्पीकर का कंपैरिजन करेंगे और देखेंगे साउंड क्वालिटी कैसा है, ठीक है। और इसमें जो कोयल लगा हुआ है, दोनों सेम कोयल लगा हुआ है, ठीक है, चेंज हुआ है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम पुराने स्पीकर को कनेक्ट कर लेते हैं और एक सॉन्ग प्ले करते हैं, ठीक है। तो इसका साउंड आपने सुना, तो चलिए इसका भी साउंड सुन लेते हैं, ठीक है। इसे हम डिस्कनेक्ट कर देते हैं यहाँ से। तो चलिए फ्रेंड्स, दोनों को एक साथ बजा के देख लेते हैं, ठीक है। कनेक्शन कर देता हूँ मैं। तो फ्रेंड्स, इस कंपैरिजन का रिज़ल्ट तो आपको पता ही होगा। जो नया स्पीकर है हमारा ज़्यादा साउंड देगा और जो पुराना स्पीकर है कम साउंड देगा। तो फ्रेंड्स, आवाज़ का स्पीकर है, बहुत दिन तक लास्टिंग करता है, बहुत दिन तक चलता है। तो फ्रेंड्स, जो हमारा पुराना स्पीकर है ना, उसमें ट्रेबल थोड़ा कम आ रहा था नए स्पीकर की तुलना में, ठीक है। और ओवरऑल लाइटली साउंड उसमें कम आ रहा था। और फ्रेंड्स, कम आना भी नॉर्मल है, क्योंकि ये बहुत दिन तक चला है और इसका मैग्नेट का चार्ज भी थोड़ा कम होगा ही होगा। ये कोई सा भी ब्रांड ले लो, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, ओवरऑल यही था आज की इस वीडियो में, आपको कंपैरिजन करके दिखाना था कि दोनों स्पीकर का साउंड कैसा है, ठीक है फ्रेंड्स।
अगर आपको पसंद आया ये वीडियो तो हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ्रेंड्स सब्सक्राइब कर लीजिए। और आज के लिए फ्रेंड्स इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।